व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम उम्मीद से सारे ठीक हो सो अपने एक न्यू व्लॉग नाल सुनी खिदमत च हाजिर होया हूं पिछे सो हमारे ग्रीनरी तक ही सकने हो माशाल्लाह मैं तुसां नाल थोड़ा जरा सीन है अपना वैदर बारिश रुकी है कल थी इतनी तेज़ बारिश थी अज जरा बारिश ना गाइज सिनेरियो सी जरा बारिश नी जड़ी मिकदार सी कम सी जिसकी वजह थी अज माशाल्लाह जो ग्रीनरी है वो मैं से शो करवाना है तो कोई शामना मंजर है तो ग्रीनरी इतनी ज़्यादा और इतनी मज़े का वेदर है कि मैं से क्या बोलूँ ए नीचे थोड़ी फसल लगी हुई है एक माल्टे का दरख्त है ए चेक करो माशाल्लाह गाइस और देखो मेरा कश्मीर जरद नज़ीर कितना प्यारा है हमारा ये दिल की था कि मैं अपने व्यूअर्स नाल ये नज़ारा शेयर करी छोड़ो क्योंकि सूरज जा ही रहा और जो सूरज है उस वक्त अपने बादलों पर पड़ा पाया तो बहुत ही एक हसीन नज़ारा डेवलप हो रहा ये चेक करो माशाल्लाह कितना प्यारा गाइस नज़ारा माशाल्लाह माशाल्लाह वो देखो क्या चढ़ सूरज ना जड़ा इसलिए जड़ा सीन है सूरज तो नहीं दिखी रहा लेकिन यह कि जड़ा आसमान है वो निंबल वो बिचू दिसना पे वो पर देवी ने नका देवी ने पहाड़ इतों पहले शुरुआती वीडियो जिसले मैं ब्लॉगिंग शुरू की है आज 1 साल पहले मैं इतों इस जगह पर ये मैं बनाया सी लोग इतों स्टार्ट किया व्यूअर्स पीछे से हमारे तक किसी माशाल्लाह पूरा इलाका और दसो सारे तबीयत कैसी है और कैसा आज सुना रमज़ान शरीफ कैसा गुजरा ईद कैसी हुई है उससे अल्लाह से बया करो और अगर वीडियो को गलती कोताही कमी होनी है वो भी असा शेयर कराया करो असा दूर करने की पूरी कोशिश करना ठीक है ये चेक करो माशाल्लाह कितने हसीन नज़ारे गाइस लाजमी शेयर कर दे छोड़ा करो ये इस सब जरा मुकाम है ये अपने समवेयर इन चढ़ोई एंड कोकड़ी 16 जो लोग जानते हैं क्योंकि माशाल्लाह जेडे माड़े व्यूअर्स हैं वो किसी तदाद दी चन इस बार जी सारी फेमस प्लेस होनी है अस उसना जिक्र करने हैं इस बार चेक करो माशाल्लाह ये जी फसल है कनक ये थोड़ी सी तैयार हुई है कटने ने काबुल हो चुकी है ठीक है गाइस अल्लाह हाफिज़ अपनी दुआएं में की याद रखे नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता हूँ थोड़ा जो पारला सिनेरियो में से चेक कराई छोड़ो और चेक करो माशाल्लाह सूरज और शाम में मंजर ऊपर बादल चेक करो फिर से देवी ने पहाड़ ना विजिट कराई देवी ने नक्के ना ओ पार पंजन चढ़ोई ना बराला चढ़ोई इधर सारे इलाके अंदर इस इलाके ने वो पार बटला दिसी रहा सुई उधर से ले जो तक किजलान है दरलिया इस तरफ ले जो दरलिया ये वो पार किला करजाई भी दिसी रहा इथों वो एंड पर से दिसना किला करजाई इसकी बात इधर जूना आया इस तरफ यानी कि मैं